नमस्ते, मैं हूँ आचार्य प्रतिष्ठा। उज्जाई प्राणायाम। उज्जाई प्राणायाम बहुत ही सरल प्राणायाम है देखने में। जब आप अभ्यास करेंगे तो थोड़ा सा समय लगता है इसको सीखने में, लेकिन ये ध्यान रखिए कि अगर आप खराटे लेते हैं तो आपके खराटे भूतपूर्व हो जाएंगे अगर आप नियमित रूप से इसका अभ्यास करते हैं। लेकिन सिर्फ खराटे ही नहीं, अगर आपके कफ जमा रहता है, बलगम बहुत बनती है, तब भी उज्जाई प्राणायाम रामबाण का काम करता है। कोल्ड एंड कफ बहुत रहता है, उज्जाई प्राणायाम आपके लिए बहुत लाभकारी है। सर में दर्द रहता है, सर भारी भारी रहता है, आप नियमित रूप से उज्जाई प्राणायाम का अभ्यास करें। कैसे करना है उज्जाई प्राणायाम, आइए जानते हैं। सब्सक्राइब कीजिए भारत योगा यूट्यूब चैनल को, सब्सक्राइब बटन प्रेस करें और बेल आइकॉन प्रेस करना ना भूलें हमारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए, और ये बिल्कुल फ्री है। उज्जाई प्राणायाम के लिए इस प्रकार से ज्ञान मुद्रा में बैठ जाएं, पद्मासन लगाकर या अर्ध पद्मासन लगाकर जीभ को ऊपर तालू में टच करना, यानी फोल्ड कर देना, और फिर सांस भरते हुए खराटे जैसी आवाज सांस छोड़ते हुए भी खराटे जैसी आवाज। इसको आप बार बार रिपीट करें, यानी 5 से 10 बार तक आप रिपीट कर सकते हैं। सांस भरते हुए भी खराटे की आवाज, सांस छोड़ते हुए भी खराटे की आवाज क्रिएट करना। धीरे से आंखें खोल दें, शरीर को ढीला छोड़ दें।